Welcome to today's lecture. Today we'll discuss some numerical problems which are based on center of mass. Because we have finished the center of mass of two particle system, then we discussed it also. We wrote the expression for the center of mass of n particle system. Then we studied the motion of the center of mass. And now let us discuss some numericals on the center of mass. Question number one reads, a system consists of three particles. Means we have a three particle system, each of mass m, located at points 1, 1, 2, 2, 3, 3. The coordinates of the center of mass are 6, 6, 3, 3, 1, 1, 2, 2. So question says, we have a three particle system and each particle has mass m. And these particles are located at these points, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 3, 3. We have to calculate the coordinates of the center of mass. Let us solve this question. We have a three particle system here. This is xy plane. In this xy plane, we have a three particle system. Say this is particle number one. Its mass is m and this particle is located at point having coordinates 1, 1. Then we have another particle having same mass m but it is located at point 2, 2. Then we have a third particle. This has also a mass m and this is located at point 3, 3. We have to find the coordinates of center of mass. Suppose this C, this is the center of mass of the system. Suppose the coordinates of this center of mass are XCM, YCM. Now we have to find out this XCM and YCM. We have to find out the X coordinate of center of mass and Y coordinate of center of mass. See here. For particle number one, this is particle number one. This is particle number 2, this is particle number 3. For particle number 1, x coordinate is 1 and y coordinate is 1. For particle number 2, x coordinate is 2 and y coordinate is 2. For particle number 3, x coordinate is 3 and y coordinate is 3. So, what we do, we write here, m1 is equal to 1, theek hai? m1 is equal to m, m1 जो है उसके बदले हमें m है, यानि particle number 1 जो है उसका mass क्या है? m. Particle number 2 का mass जो हम m2 रखते हैं वो भी है बराबर m. Particle number 3 का mass जो है वो भी है m. That means m1 is equal to m2 is equal to m3 is equal to m. अब particle number 1 जो है इसका जो x coordinate है उसका नाम मैं रखूंगा x1. That x1 is equal to 1, ठीक है? तो y coordinate भी कितना है? 1 के बराबर. तो y coordinate उसको मैं रखूंगा नाम y1, वो किसके बराबर है? 1 के बराबर. तो particle number 2 का x coordinate क्या है? 2, उसको मैं लिख दूंगा इसे x2 is equal to 2. तो y2 किसके बराबर है? 2 के बराबर. शाबाश. Particle number 3 देखो, उसका x coordinate जो है वो है 3. और y कोऑर्डिनेट उसको मैंने y3 नाम रखा, वो किसके बराबर है? 3 के बराबर. हमें किसके कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं? सेंटर ऑफ मास. मैं लिखूंगा लेट xcm कॉमा ycm बी द कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास. लेट xcm एंड ycm बी द कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास. देखिए मेरे बच्चों, अब मुझे XCM निकालना है और YCM निकालना है. XCM के लिए मैंने कल फार्मूला बताई. XCM होता है बराबर, आप याद रखो, M1X1 plus M2X2 plus M3X3 divided by M1 plus M2 plus M3. थ्री पार्टिकल सिस्टम के लिए जो XCM होता है वो होता है बराबर M1X1 plus M2X2 plus M3X3 divided by M1 plus M2 plus M3. Value लगाओ, यह होगा XCM is equal to M1 जो है वो है M,
x1 जो है वो है 1 प्लस m2 जो है दैट्स m, x2 जो है दैट्स 2 प्लस m3 जो है दैट्स m और x3 जो है दैट्स 3 डिवाइडेड बाय आपका जो m1 है दैट्स m प्लस m2 जो है दैट्स आल्सो m प्लस m3 जो है दैट्स आल्सो m। ठीक है, ये फार्मूला याद रखो, xcm किसके बराबर है। तो आपका xcm निकला m1 जार हो गया m प्लस 2m प्लस 3m डिवाइडेड बाय m प्लस m प्लस m दैट्स 3m। ये है m 2m 3m। ठीक है, देन वी गेट xcm, xcm इज इक्वल टू 3 प्लस 2 इज 5, 5 प्लस 1 इज 6, दिस इज 6m, 6m डिवाइडेड बाय 3m, m एंड m गोज, दिस इज xcm इज इक्वल टू 2। तो मैंने जो है x कोऑर्डिनेट जो है इसका वो मैंने निकाला, x कोऑर्डिनेट मैंने निकाला। अब मैं ऐसे ही निकालूंगा क्या y कोऑर्डिनेट, ycm के लिए फार्मूला है बच्चों बोलो शाबाश, m1y1 ठीक है प्लस m2y2, m2y2 प्लस m3y3 डिवाइडेड बाय शाबाश m1 प्लस m2 प्लस m3। ycm के लिए जो फार्मूला है दैट्स m1y1 प्लस m2y2 प्लस m3y3। हमें पता है y1 किसके बराबर है, y2 किसके बराबर है, y3 किसके बराबर है। ठीक है ना, तो लगा दो इसमें, ये बनेगा ycm इज इक्वल टू m इनटू 1 बिकॉज़ y1 इज 1, इट इज द y कोऑर्डिनेट ऑफ पार्टिकल नंबर 1। ठीक है, प्लस m2 जो है वो है m, y2 जो है वो है 2। ठीक है ना, प्लस m3 जो है वो है m और y3 जो है वो है 3, डिवाइड हो गया m प्लस m प्लस m। तो आगे जाएंगे, आपका जो ycm है, ycm आपका ycm निकलेगा m1 जार m प्लस 2m प्लस 3m। ये देखो 3m प्लस 2m प्लस m, 3 प्लस 2 हो गया 5, 5 प्लस 1 क्या है 6, तो ये निकलेगा 6m डिवाइडेड बाय 3m, m एंड m कैंसिल, ycm भी मेरा क्या निकला 2 के बराबर। ठीक है ना, तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास क्या निकले फिर 2 कॉमा 2, देयरफॉर कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास, देयरफॉर कोऑर्डिनेट्स ऑफ cm आर 2 कॉमा 2। सिंपली वी यूज दिस फार्मूला, xcm इज इक्वल टू m1 x1 प्लस m2 x2 प्लस m3 x3 डिवाइडेड बाय m1 प्लस m2 प्लस m3, देन वी यूज इट फॉर y कोऑर्डिनेट एंड वी कैलकुलेटेड xcm एंड ycm, दीज आर द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द सेंटर ऑफ मास। दिस कंप्लीट्स दिस क्वेश्चन। 3 मासेस 2 kg 4 kg एंड 4 kg आर प्लेस्ड एट 3 पॉइंट्स 1 कॉमा 0 कॉमा 0, 1 कॉमा 1 कॉमा 0 एंड 0 कॉमा 1 कॉमा 0 रेस्पेक्टिवली, द पोजीशन वेक्टर ऑफ सेंटर ऑफ मास इज। देखिए बच्चों, हमारे पास 3 मासेस हैं, एक है m, उस एक का नाम रखेंगे m1 दैट इज 2 kg, दूसरे का नाम रखेंगे m2 दैट इज 4 kg और तीसरा जो है दैट्स अगेन 4 kg m3। यहां देखो m1 जो है वो किस पॉइंट पे है, 1 कॉमा 0 कॉमा 0, 4 kg दूसरी जो किस पॉइंट पे है 1 कॉमा 1 कॉमा 0 और आपका जो लास्ट वाला 4 kg है वो कहां पर है शाबाश 0 कॉमा 1 कॉमा 0। हमें क्या निकालना है, पोजीशन वेक्टर ऑफ सेंटर ऑफ मास। ओके, We have three particles. I say हमारे पास तीन particles है, three dimensional system है। हमारे पास तीन particles है। This is x coordinate, this is y axis, and this is z axis. एक particle हमारे पास है, उसका mass कितना है? 2 kg. Suppose that particle lies at this point. This is 2 kg. और इस point के coordinates क्या है? शाबाश। 1 कामा 0 कामा 0। सपोज इसका पोजीशन वेक्टर जो है उसको मैंने नाम रखा r1, इसका जो पोजीशन वेक्टर है आई हैव केप्ट द नेम ऑफ दैट पोजीशन वेक्टर एज r1। ठीक है, दूसरा पार्टिकल जो है उसका मास जो है दैट इज 4 kg। ठीक है,
और इसको मैंने इस पॉइंट पे रखा, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या है, 1, 1, 0, ठीक है। तो इसका पोजीशन वेक्टर जो है वो मैं रखूंगा आर टू, ठीक है, ठीक है। तीसरा पार्टिकल जो है उसका मास जो है दैट इज 4 kg, तो उसका जो पॉइंट जहां पर मैंने रखा है उसके कोऑर्डिनेट्स है 0, 1, 0, ठीक है। सपोज अब मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है पोजीशन वेक्टर ऑफ सेंटर ऑफ मास। सपोज पॉइंट सी जो है ये है सेंटर ऑफ मास, सपोज इस सेंटर ऑफ मास का जो पोजीशन वेक्टर है वो है आर सी एम, ठीक है बेटा, ठीक है। पहले देखो एम वन किसके बराबर है, 2 kg। यहां देखो हियर आपका जो एम वन है वो है 2 kg, लेकिन 2 kg मास जो है उसको मैंने उस पॉइंट पे रखा जिसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, शाबाश, जिसके कोऑर्डिनेट्स है 1, 0, 0 और पोजीशन वेक्टर क्या है आर वन। तो आर वन जो होगा इसके लिए वो होगा 1i दिखाया है प्लस 0j प्लस 0k, है ना, 1i प्लस 0j प्लस 0k, ठीक है ना। मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, फिर इसका मतलब है जो ri होगा ये होगा 1i, क्योंकि 0j इज 0, 0k इज 0, है ना, ठीक है ना। क्वेश्चन में बताया है m2 जो है, m2 है 4 kg, 4 kg, और m2 जिस पॉइंट पे रखा मैंने यहां पर उसके कोऑर्डिनेट्स है 1, 1, 0, तो उसका पोजीशन वेक्टर जो है उसका नाम रखूंगा मैं r2, तो r2 होगा क्योंकि i, ठीक है ना, x कोऑर्डिनेट है, क्योंकि r किसके बराबर है, xi प्लस yj प्लस zk, तो xi, x कितना है 1, ठीक है ना, प्लस yj, y कितना है 1, 1j, प्लस zk, z कितना है 0, हो गया प्लस 0k, ठीक है। तो इसका मतलब है r2 जो आपका है वो निकला 1i प्लस 1j, ठीक है, 0k नहीं है। इसके बाद पार्टिकल नंबर 3 है, उसका मास में रखूंगा m3, तो m3 है 4 kg, और वो पार्टिकल जो है उसको उस पॉइंट पे रखा जिसके कोऑर्डिनेट्स क्या है 0, 1 and 0, यानी x कोऑर्डिनेट क्या है 0, y कोऑर्डिनेट क्या है 1, z कोऑर्डिनेट क्या है 0, तो r3 जो होगा, r3 होगा फिर मेरा बराबर 0i प्लस 1j प्लस 0k, तो आपका r3 जो है दैट विल बी इक्वल टू 1j, ठीक है, ठीक है। ये इन तीन पॉइंट्स के पोजीशन वेक्टर्स है, आपको क्या निकालना है, पोजीशन वेक्टर ऑफ सेंटर ऑफ मास। हमें निकालना है RCM, व्हाट इज RCM, पोजीशन वेक्टर ऑफ सेंटर ऑफ मास। RCM के लिए बच्चों फार्मूला है, बताया है आपको, RCM होता है बराबर m1r1 प्लस m2r2, शाबाश, प्लस m3r3, क्योंकि थ्री पार्टिकल सिस्टम है, डिवाइडेड बाय m1 प्लस m2 प्लस m3, ये है पोजीशन वेक्टर ऑफ सेंटर ऑफ मास, उसकी फार्मूला। तो वैल्यू लगा दो भाई, निकाल दो, ये बनेगा RCM इज इक्वल टू, भैया हमारा m1 किसके बराबर है 2 इंटू r1 किसके बराबर है 1i, ठीक है, प्लस m2 किसके बराबर है बच्चों 4, ठीक है ना, इंटू हमारा r2 किसके बराबर है, शाबाश, 1i प्लस 1j, ठीक है, ठीक है, प्लस m3 किसके बराबर है पुत्र 4 इंटू r3 किसके बराबर है 1j, डिवाइडेड बाय m1 कितना है 2 प्लस m2 दैट्स 4 प्लस m3 दैट्स 4, तो आपका RCM जो है RCM निकलेगा 2i, 2 इंटू 1 हो गया 2i प्लस 4i प्लस 4j, 4 ones are 4 प्लस 4j डिवाइडेड बाय 4 प्लस 4 हो गया 8 प्लस 2 हो गया 10। अब यहां देखो 4i प्लस 2i दैट मीन 6i, 4j प्लस 4j दैट्स 8j, तो आपका RCM जो है RCM निकला आपका 6i प्लस 8j डिवाइडेड बाय 10, ठीक है ना,
6i plus 8j divided by 10. अलग अलग डिनोमिनेटर दे दो. दिस इज RCM इज इक्वल टू 6 by 10i plus 8 by 10j. अब इसका स्मॉलेस्ट टर्म में लिखो, लास्ट टर्म में लिखो, 2 3 जार 6, 2 5 जार 10. तो आपका बच्चों RCM जो है, RCM सीधे निकलेगा आपको 2 3 जार 6, 2 5 जार 10, 10 दिस इज 3 by 5i plus 2 4 जार 8, 2 5 जार 10, ये निकलेगा 4 by 5j. 3 by 5i plus 4 by 5j. So this is the right option. Simply, हमने position vectors calculate किए, उसके बाद हमने फार्मूला लगाई, RCM is equal to M1 R1 plus M2 R2 plus M3 R3 divided by M1 plus M2 plus M3. And we get the answer. It's question number 2. Now let us discuss question number 3. A system consists of two masses. हमारे पास एक सिस्टम है, इसमें दो मासेस है, देयरफॉर इट इज अ टू पार्टिकल सिस्टम कनेक्टेड बाय अ मासलेस रॉड. ये मासलेस रॉड है, दिस रॉड, जो रॉड जो है हमारी, दिस इज मासलेस, इसका कोई मास नहीं है. तो इस मास से हमने कनेक्ट किया दो मासेस, एक कितनी है 0.4 केजी, और ये रॉड जो है दिस इज अलॉन्ग व्हाट एक्सिस, एक्स एक्सिस. हमने एक रॉड रखी x-axis, along x-axis, इस रॉड पे हमने दो मासेस रखे, एक मास है 0.4 kg, यानी m1 आप लिख सकते हैं, m1 कितना है 0.4 kg, is at a distance of x is equal to 2 meters, यानी जो मास m1 है, जो 0.4 kg मास है, वो कितना दूर है ऑरिजिन से, 2 meters, और इसके बाद हमारी दूसरी मास है 0.6 kg, ठीक है ना, ये कितना दूर है ऑरिजिन से 7 मीटर्स. तो m2 कितना आपका 0.6, ठीक है ना, तो x2 कितना आपका, x2 कितना 7 मीटर्स. हमने क्या निकालना है, हमने निकालना है x कोऑर्डिनेट ऑफ सेंटर ऑफ मास. x कोऑर्डिनेट ऑफ सेंटर ऑफ मास के लिए फार्मूला है xcm इज इक्वल टू m1 x1 plus m2 x2 डिवाइडेड बाय m1 plus m2. लेट अस कैलकुलेट. हमारे पास एक रॉड है, दिस इज अ रॉड, and this rod is placed along x-axis. This is the origin. At a distance of 2 meters from the origin, we place one body, and that body has mass, kitna hai uska mass? 0.4 kg. Dusri mass kitni hai? 0.6 kg. पहली का कितना है 0.4 kg, दूसरी का कितना है 0.6. तो पहली मास जो है वो हमने ऑरिजिन पे कितनी दूर रखी, 2 meters, और दूसरी मास जो है which is m2 that is 0.6 kg, इसको मैंने ऑरिजिन से कितना दूर रखा, जबर 7 meters, यानी मेरा x1 जो है वो है 2 meters, मेरा x2 जो है वो है कितना 7 meters. मुझे निकालना है x coordinate of what, center of mass. Very easy. m1 जो है, m1 is 0.4 kg, तो m1 origin से कितना दूर है, 2 meters, ठीक है ना, यानी ये मैं रखूंगा x1 और ये है इसका x2, इसका मतलब है x1 है 2 meters, m2 जो है, m2 जो है that is 0.6 kg, और आपका x2 जो है that is 7 meters, 7 meters. आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है xcm, यानी x coordinate of center of mass. दोनों नहीं निकालने, एक ही निकालना है. इसका y coordinate center of mass का 0 होगा. क्यों 0 होगा, क्योंकि this mass, no mass is placed along y axis. तो आपका xcm निकालो, xcm के लिए फार्मूला है, बोलो क्या फार्मूला है, m1 x1 plus m2 x2 divided by shabash m1 plus m2. Value लगाओ इसमें shabash. This is xcm is equal to, बोलो भाई m1 किसके बराबर है, 0.4 into x1 किसके बराबर है 2 plus m2 कितना है 0.6 into x2 कितना है 7 divided by m1 कितना है 0.4 plus 0.6. आगे चलो, this is xcm is equal to 0.8, 2 4s are 8 plus 7 6s are 42, yani 4.2 divided by 0.4 plus 0.6, that's 1, that's 1.0, that's 1.
तो आपका एक्सीएम जो है वो निकला भाई 4.2 प्लस 0.8, 8 प्लस 2 हो गया 10, 4 प्लस 1 हो गया 5, दैट इज 5 मीटर्स। तो सेंटर ऑफ मास जो आपका है उसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो निकला भाई कितना निकला भाई कितना निकला 5 मीटर्स। ठीक है, दिस कंप्लीट्स दिस क्वेश्चन। हमारे पास दो पार्टिकल्स हैं, टू पार्टिकल्स ऑफ मैसेस 100 kg and 300 kg, नो दे आर 100 ग्राम एंड 300 ग्राम। वी हैव टू पार्टिकल्स ऑफ मैसेस 100 ग्राम एंड 300 ग्राम। हमारे पास दो पार्टिकल है, एक का मास हम m1 रखेंगे, दूसरे का क्या रखेंगे m2। m1 कितना है 100 ग्राम, आप लिख सकते हो m1 is equal to 100 ग्राम, m2 जो है that is 300 ग्राम। Have velocities, जो 100 ग्राम है उसकी वेलासिटी कितनी है 10i माइनस 7j माइनस 3k। ये वेलासिटी जो है ये किस फॉर्म में है, कंपोनेंट फॉर्म में। और जो 300 ग्राम है उसकी जो वेलासिटी है वो किसके बराबर है 7i माइनस 9j प्लस 6k। एट एनी इंस्टेंट ऑफ टाइम, किसी भी इंस्टेंट ऑफ टाइम पे जो 100 ग्राम की वेलासिटी है वो ये है और जो 300 ग्राम की वेलासिटी है वो ये है। आपको उसी इंस्टेंट पे बोलना है वेलोसिटी ऑफ सेंट्रा मास, उसी इंस्टेंट पे आपको बोलना है वेलोसिटी ऑफ सेंट्रा मास। देखिए आप लिखेंगे m1 इज इक्वल टू 100 ग्राम, m2 इज इक्वल टू 300 ग्राम, उसके बाद आप लिखेंगे v1, v1 किसके बराबर है शाबाश 10i माइनस 7j माइनस 3k v1। ठीक है, v2 किसके बराबर है शाबाश, v2 है 7i माइनस 9j प्लस 6k। लिखा आपने, हमको निकालना है वेलोसिटी ऑफ सेंट्रल मास। लेट अस डू इट। m1 जो है, m1 है हमारा कितना ग्राम, 100 ग्राम, सही बोलो m1 कितना है 100 ग्राम। अब लिखो m1 कितना है 100 ग्राम। जो पार्टिकल जिसका मास पहला पार्टिकल है उसका मास m1 है वो किसके बराबर है 100 ग्राम। उसकी जो वेलोसिटी है उसको मैं नाम रखूंगा v1। बोलो v1 किसके बराबर है 10i क्या है 10i माइनस 7j माइनस 3k। ओके, लेकिन ये वेलोसिटी जो है ये है मीटर्स पर सेकंड में, इसका मतलब है वेलोसिटी जो है दैट इज एन एसआई सिस्टम और मास जो है वो किस में है सीजीएस में, तो ग्राम को हम करेंगे कन्वर्ट किलोग्राम में। तो ये हो गया 100 इंटू 10 रेज टू पावर शाबाश माइनस 3 kg, क्योंकि 1 ग्राम जो होता है, 1 ग्राम जो होता है वो होता है 10 रेज टू पावर माइनस 3 kg। तो ये होगा आपका m1 जो होगा, m1 होगा आपका 10 रेज टू पावर, ये है 10 रेज पावर 2, 10 रेज पावर माइनस 3, ये बनेगा 10 रेज टू पावर माइनस 1 ग्राम और वो आपका बनेगा 0.1 ग्राम। तो m1 किसके बराबर है 0.1 ग्राम। इसी तरह आपका दूसरा पार्टिकल है उसका मास m2 दिया गया है, वो कितना है m2 कितना है मास 7i, कितना है 300 ग्राम, m2 है 300 ग्राम। 300 ग्राम जो है दैट जब हम उसको कैलकुलेट करेंगे वो होगा 300 किलोग्राम, वो कितना होगा शाबाश, वो होगा 0.3 किलोग्राम। इसको कन्वर्ट करेंगे दिस इज 300 इनटू 10 रेज पावर माइनस 3, वो बनेगा 0.3 किलोग्राम। ठीक है, जो इस मास की वेलोसिटी है v2 वो किसके बराबर है 7i माइनस 9j प्लस 6k, 7i माइनस 9j प्लस 6k मीटर्स पर सेकंड। हमें निकालना है वेलोसिटी ऑफ सेंट्रा मास। हम लिखेंगे लेट VCM इज इक्वल टू, VCM इज इक्वल टू वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास। जैसे RCM के लिए फार्मूला है ऐसे ही VCM के लिए भी आपको पता है फार्मूला। VCM होता है बराबर m1v1 प्लस शाबाश m2v2 डिवाइडेड बाय m1 प्लस m2। VCM जो होगा वो होगा m1v1 प्लस m2v2 डिवाइडेड बाय क्या है m1 प्लस m2। तो दे दो भाई, सबस्टिट्यूट करो वैल्यू, दिस इज VCM इज इक्वल टू m1 है 0.1 इनटू है v1, वो किसके बराबर है 10i माइनस 7j माइनस 3k।
प्लस एम टू, एम टू किसके बराबर है शाबाश, 0.3 इंटू शाबाश क्या है 7i माइनस 9j प्लस 6k डिवाइडेड बाय होगा आपका 0.1 प्लस 0.3 m1 प्लस m2। देखो यहां 10 को मल्टीप्लाई करेंगे 0.1 से, यहां देखो ये बनेगा 0.1 इंटू 10 वो होगा 1 बाय 10 इंटू 10, 10 और 10 कैंसल वो बनेगा वहां पर i। देखो 0.1 इंटू 10 वो होगा 1i, तो ये बनेगा VCM इज इक्वल टू 1i, ठीक है 1i। उसके बाद 7 से मल्टीप्लाई करेंगे ये बनेगा माइनस 0.7j, 7 डेसिमल 1 के बाद माइनस 0.3k, ठीक है अब वहां जाएंगे प्लस 7 3 हो गया 21, ये बनेगा 2.1i, 7 3 हो गया 21, पॉइंट ए के बाद आएगा, ठीक है माइनस यहां देखो 9 3 हो गया 27, पॉइंट ए के बाद आएगा, ये बनेगा 2.7j प्लस 6 3 18, पॉइंट ए के बाद आएगा, ये होगा 1.8k डिवाइडेड बाय 0.1 प्लस 0.3 वो होगा 0.4। आगे चलो अब आई वाले अलग लिखो, दिस इज VCM इज इक्वल टू 1i प्लस 2.1i, वो कितना बन गया शाबाश, वो बन गया 3.1i। देखो यहां दिस इज 2.1i, ठीक है ना, 2.1i और i है वो कितना हो गया 2 प्लस 1 कितना हो गया 3, दिस इज 3.1i, 3.1i। उसके बाद क्या है शाबाश, यहां देखो 0.7j माइनस 2.7j ये बनेगा 2.7 माइनस 0.7, 7 प्लस 7 हो गया 14, 2 प्लस 1 हो गया 3, ये है माइनस 3.4j, ठीक है ना। उसके बाद k देखो यहां पर क्या है शाबाश, 2. यहां पर क्या है शाबाश 0.3 माइनस 0.3k और प्लस 1.8k, ये ऐसे चलेगा, 1.8 को माइनस करना है 0.3, दिस इज 8 में से 3 घटा वो है 5, तो ये बनेगा 1.5, दिस इज प्लस 1.5k प्लस 1.5k डिवाइडेड बाय क्या है 0.4। आप अलग अलग लिख सकते हो, दिस इज VCM इज इक्वल टू 3.1i डिवाइडेड बाय 0.4 माइनस 3.4j डिवाइडेड बाय 0.4 प्लस 1.5 डिवाइडेड बाय 0.4 इनटू k। इसके बाद आप इसको खुद भी और सॉल्व कर सकते हैं, देखो डेसिमल कट गया, ये बनेगा 31/4, ठीक है ना। उसके बाद ये बनेगा 34/4, ये क्या बनेगा 15/4। आप इसको बाकी कैलकुलेशन खुद कर सकते हैं, यू कैन गेट द आंसर, ठीक है ना। इसके बाद डू योरसेल्फ ओके, लेट्स मूव अहेड। क्वेश्चन नंबर 5 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नीट में आ सकता है। 4 पार्टिकल्स ए बी सी एंड डी ऑफ मासेस m 2m 3m एंड 4m, हमारे पास 4 पार्टिकल्स हैं, एक है a, दूसरा है b, तीसरा है c और चौथा है d। a का मास जो है वो है m, b का मास जो है वो है 2m, c का मास जो है वो है 3m और d का मास जो है वो है 4m। दे आर प्लेस्ड एट द कॉर्नर्स ऑफ ए स्क्वायर, इन 4 मासेस को मैंने स्क्वायर के कॉर्नर्स पे रखा, ऑफ साइड स्क्वायर का जो साइड है वो है x, ऑफ साइड x हमें निकालना है, कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर मास, वेरी इजी, लेट अस डू इट। देखिए हम एज्यूम करेंगे कि हमारा जो ये स्क्वायर है इट लाइज इन एक्स वाई प्लेन, सपोज ये मेरा एक्स वाई प्लेन है, लेट अस एज्यूम दैट आवर स्क्वायर लाइज इन व्हाट प्लेन, एक्स वाई प्लेन। सपोज ये मेरा स्क्वायर है, यहां देखो बेटा ये मेरा स्क्वायर है, ये किस प्लेन में मैंने रखा, किस प्लेन में रखा, एक्स वाई प्लेन में, ठीक है ना। सपोज जो पार्टिकल ए है उसको मैं यहां ओरिजिन पे रखूंगा, पार्टिकल ए जो है उसको मैंने कहां पर रखा, ओरिजिन पे,
किस पे रखा? कोऑर्डिनेट सिस्टम के ऑरिजिन पे, ठीक है ना, ठीक है ना। तो इसका मतलब है इस पॉइंट पे मैं जो मास रखूंगा वो है एम, ठीक है। ये है पॉइंट बी, ये सी है, ये डी है, ठीक है ना। पहला एजम्पशन हमने बोला कि लेट द स्क्वायर लाई इन एक्स वाई प्लेन, दूसरा एजम्पशन हमने बोला लेट द पार्टिकल ए लाइज एट द ऑरिजिन ऑफ द कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है ना। तो जब पॉइंट ए ऑरिजिन ऑफ द कोऑर्डिनेट सिस्टम पे होगा तो यहां पर पॉइंट ए के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो होंगे 0, 0, बिकॉज ये कहां पर है? ऑरिजिन पे। यहां एक्स भी जीरो होगा, वाई भी जीरो होगा। अब इस स्क्वायर का हर एक साइड जो है वो है एक्स, हर एक साइड जो है वो है एक्स, ठीक है। अब देखो जो पॉइंट बी है वो कितना दूर है ऑरिजिन से, यानी जो पॉइंट बी है इस यहां पर मैंने 2m मास रखी है, यहां पर 3m मास, और यहां पर कौन सी मास शबर, यहां पर मैंने रखी 4m मास, ठीक है। अब जो पॉइंट बी जो है इसका x कोऑर्डिनेट क्या है? x, ठीक है ना। और ये पॉइंट बी y एक्सिस पे नहीं है, ये किस एक्सिस पे है? तो इसका y कोऑर्डिनेट होगा 0, ठीक है। अब पॉइंट सी देखो, ये कितना दूर है ऑरिजिन से? x, और फिर ऊपर है वाई साइड में कितना? x, तो इसके जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो होंगे x कॉमा x, ठीक है। अब d देखो, d खाली किस एक्सिस पे है? y एक्सिस पे, तो d के कोऑर्डिनेट्स यहां पर होंगे x होगा 0, y कितना होगा? x, समझाई बात? देखो ये x है तो इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे x कॉमा 0, इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे यहां से यहां तक x, फिर यहां से यहां तक x, तो कोऑर्डिनेट्स होंगे x कॉमा x, तो इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे ये y एक्सिस पे खाली है, x एक्सिस पे नहीं है, तो x x 0 होगा, y होगा x, ठीक है। हमें निकालना है पोजीशन वेक्टर ऑफ सेंटर ऑफ मास। पहले हमने क्या बोला, लेट द स्क्वायर लाइज इन एक्स वाई प्लेन, लेट द स्क्वायर लाइज इन एक्स वाई प्लेन विथ पार्टिकल ए एट द ऑरिजिन, विद पार्टिकल ए एट द ऑरिजिन। पार्टिकल ए का मास जो है उसको हम एम वन रखेंगे, नाम वो वहीं से दिया गया है एम। ये पार्टिकल बी जो है इसका मास हम एम टू रखेंगे, वो वहीं से दिया गया है 2m। इसका मास एम थ्री रखेंगे, वो वहीं से दिया गया है 3m। इसका मास 4m रखेंगे, एम फोर रखेंगे, वो वहीं से दिया गया है 4m, ठीक है ना। तो हम ऐसे लिखेंगे, एम वन इज इक्वल टू एम, यानी पार्टिकुलर मास ए, उसके लिए एक्स वन भी जीरो है, वाई वन भी जीरो है। क्यों? क्योंकि जो पार्टिकल ए है वो कहां पर है? वो कहां पर है? ऑरिजन पे। दूसरा पार्टिकल बी जो है उसका मास एम टू है, वो है 2m, उसके कोऑर्डिनेट्स होंगे, उसका नाम रखूंगा मैं एक्स टू। एक्स टू किसके बराबर है? एक्स। वाई टू क्या है? जीरो। x2 है x, y2 है 0। इसके बाद आगे जाएंगे, m3 जो है वो है बराबर 3m, उसका कोऑर्डिनेट जो x है उसको नाम रखेंगे x3, वो है x, और y कोऑर्डिनेट जो है उसका नाम रखेंगे y3, वो किसके बराबर है? वो भी है x। उसके बाद है d, पार्टिकल d, उसका मास रखेंगे m4, वो है 4m, और उसका जो x कोऑर्डिनेट है उसका नाम रखेंगे x4, वो है 0, और y4 जो उसका है y कोऑर्डिनेट दैट इज x। हमें क्या निकालना है? कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास। हम लिखेंगे लेट xcm कॉमा ycm बी द कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास। xcm कॉमा ycm वो क्या है? कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास। देयरफॉर आपका जो एक्ससीएम है वो किसके बराबर होगा बच्चों? शाबाश। एक्ससीएम किसके बराबर होगा? शाबाश। आप मुझे बताओ किसके बराबर होगा एक्ससीएम? शाबाश। एम वन एक्स वन प्लस एम टू एक्स टू प्लस एम थ्री एक्स थ्री प्लस एम फोर एक्स फोर प्लस एम फोर एक्स फोर डिवाइडेड बाय शाबाश एम वन प्लस एम टू एम थ्री प्लस एम फोर, ठीक है। M1 प्लस M2 प्लस M3 प्लस M4,
एक्सियम जो होगा दैट्स m1 x1 plus m2 x2 plus m3 x3 plus m4 x4 divided by m1 plus m2 plus m3. तो लगा दो जी वैल्यू, क्या निकलेगा वैल्यू लगा दो जी. दिस इज एक्सियम इज इक्वल टू आपका m1 किसके बराबर है बच्चों, m, और x1 क्या है 0 प्लस आपका m2 क्या है बेटा 2m, x2 क्या है x प्लस आपका m3 क्या है बेटा 3m, ठीक है ना. आपका x3 किसके बराबर है, x3 किसके बराबर है शाबाश, x3x प्लस m4 into m4 कितना है 4m, ठीक है ना, into x4 क्या है 0 डिवाइडेड बाय शाबाश m1 किसके बराबर है m प्लस 2m प्लस 3m प्लस 4m, ठीक है. चलो जी आगे, दिस इज xcm इज इक्वल टू पहला 0 आएगा प्लस 2mx प्लस 3mx प्लस 0 डिवाइडेड बाय इसको ऐड करो 4 प्लस 3 7 7 प्लस 2 9 9 प्लस 1 10 डिवाइडेड बाय 10m, ये है 3m प्लस 2m दैट इज 5m, ठीक है ना. तो आपका xcm आया 5m डिवाइडेड बाय 10m x 5mx ओके 5mx डिवाइडेड बाय 10m, m और m कैंसिल 5 1 आर 5 5 2 आर 10. This is xcm is equal to 1 by 2x, ठीक है. यानी आपका xcm जो है xcm निकला आपका x by 2, xcm कितना निकला m by 2, ठीक है. अब हम ycm निकालेंगे, ycm के लिए हम फार्मूला यूज करेंगे क्या है m1, शाबाश लेट्स कैलकुलेट ycm, ycm के लिए क्या फार्मूला है शाबाश शाबाश बोलो बोलो बच्चों, ycm होगा m1 y1 ओके प्लस m2 y2 प्लस m3 y3 प्लस m4 y4 डिवाइडेड बाय शाबाश m1 प्लस m2 प्लस m3 प्लस m4. तो आपका वैल्यू लगाओ भाई, आपका ycm निकलेगा m1, व्हाट्स योर m1, दिस इज m, व्हाट इज y1 दैट इज 0 बिकॉज़ दैट इज एट द ओरिजिन, ठीक है ना, प्लस व्हाट इज योर m2 दैट इज 2m, उसका जो y2 है दैट्स 0, ठीक है ना, प्लस m3, m3 जो है वो है 3m into y3 जो है वो है x प्लस m4, m4 जो है वो है 4m प्लस y4 जो है y4 x है into x divided by आपको पता है m1 प्लस m2 प्लस m3 प्लस m4 वो है 10m. तो आपका ycm निकलेगा, देखो भाई ये 0 है ये 0 है, this is 7 4 प्लस 3 7, this is 7 m and mx divided by 10 m, m and m cancels, this is 7 x divided by 10. तो इसका मतलब है जो coordinates of center of mass है वो क्या निकले शाबाश, x by 2 comma 7 x by 10, therefore xcm comma ycm यानि coordinates of center of mass जो है वो निकले x by 2 comma 7 x by 10. This completes this question, beautiful question, important from the NEET point of view and JE point of view. Three masses, 3, 4, and 5 kg. We have three masses, 3 kg, 4 kg, and 5 kg, are located at the corners. Please write this is corners, not this is center. This is corner. हमारे पास तीन masses हैं, 3 kg, 4 kg, 5 kg, जिनको हमने रखा है एक equilateral triangle के corners पे. और इस इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो हर एक साइड है वो है 1 मीटर बिकॉज़ इक्विलेटरल ट्रायंगल इज दैट ट्रायंगल हुज ऑल साइड्स आर इक्वल. हमें निकालना है कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास, द कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास विल बी व्हिच ऑफ द ऑप्शन विल बी करेक्ट एंड वी विल फाइंड दैट, ठीक है ना. हम पहले अज्यूम करेंगे कि जो मेरी इक्विलेटरल ट्रायंगल है दैट लाइज इन एक्स वाई प्लेन, दिस इज एक्स दिस इज वाई एंड दिस इज द ओरिजिन ओ. सपोज जो मेरी इक्विलेटरल ट्रायंगल है दैट लाइज ऑन द एक्स वाई प्लेन विद मास 3 केजी, कितनी क्या क्या मास है, मास क्या क्या है 3 केजी 4 केजी एंड 5 केजी, विद 3 केजी मास जो है उसको मैंने रखा कहां पर ओरिजिन पे, ठीक है. ये मेरी इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसका मैं नाम रखूंगा ओ ए बी. O पे मेरे ओरिजिन पे मैंने रखी 3 केजी मास, उसके बाद जो ये B B है B पे मैंने रखा 4 केजी मास, और जो A है A पे मैंने रखा
फाइव क्या क्या के जी है? फाइव के जी मास, थ्री के जी, फोर के जी एंड फाइव के जी। और मैंने एज्यूम किया जो थ्री के जी मास है वो कहां पर है? ऑरिजिन पे। इस इक्विलेटरल ट्रायंगल का हर एक साइड जो है वो है वन मीटर, ये भी वन मीटर है, दिस इज वन मीटर एंड दिस इज वन मीटर, दिस इज वन मीटर। ठीक है, ठीक है बच्चों, देखो इसका मतलब है जो मेरा थ्री के जी मास है वो किस पॉइंट पे है? जीरो कामा जीरो, क्योंकि वो ऑरिजिन पे है, उसको मैं नाम रखूंगा एम वन। इस मास जो बी पे है इसको मैं नाम रखूंगा एम टू, और जो ये मास है जो ए पे है उसका मैं नाम रखूंगा क्या? एम थ्री। ठीक है ना? और ठीक है, पहले मैं क्या लिखूंगा, लेट द इक्विलेटरल ट्राइंगल लाइज इन एक्स वाई प्लेन विद मास 3 kg एट इट्स ऑरिजिन, एट द ऑरिजिन, एट द ऑरिजिन ऑफ एक्स वाई प्लेन। बच्चों यहां देखो, इसका मतलब है जो मेरा m1 है वो है 3 kg, जो वहां पर x1 है वो है 0, जो y1 है वो है 0, क्योंकि ये मास जो है दिस इज प्लेस्ड एट द ऑरिजिन। अब m2 मास जो है वो है पॉइंट b पे, वो मैं रखूंगा कितने केजीज है वो? 4 केजीज। अब देखो पॉइंट b जो है इट लाइज ऑन x एक्सिस, ये कितना दूर है ऑरिजिन से? तो यहां पर जो x का कोऑर्डिनेट होगा वो होगा 1, 0, बिकॉज इट डजंट लाइज ऑन y एक्सिस, लाइज ऑन x एक्सिस। ठीक है, तो m2 जो है वो है 4 kg, तो वहां पर जो x कोऑर्डिनेट है उसका मैं नाम रखूंगा x2, दैट इज 1, और y2 जो है वो है 0। ठीक है, उसके बाद जो मास m3 है वो है 5 kg, वो मैंने रखी कहां पर बेटा? शाबाश, कहां पर रखी मैंने? कहां पर? 5 kg कहां पर? a पर। ठीक है ना, पहले मैं देखूंगा a कितना दूर है ऑरिजिन से अलोंग x एक्सिस। मैं यहां पर एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रा करूंगा, इसका नाम रखूंगा मैं ए सी। ओ से बी तक कितना? 1। इसका मतलब है ओ से सी तक होगा 1/2 मीटर। ठीक है ना, तो मुझे वहां पर पता है जो एक्स थ्री होगा वो होगा 1/2 मीटर। ठीक है ना, अब मुझे वाई थ्री निकालना है पहले, वाई थ्री। ठीक, ठीक है ना, y3 निकालने के लिए मैं ये ट्रायंगल कंसीडर करूंगा, कौन सी ट्रायंगल? ए सी ओ। ठीक है ना, ठीक है ना, और ये जो हाइट जो होगी ये होगी y3, ये मैं निकालूंगा। ठीक है, ठीक है, ये मैं निकालूंगा ए सी, ए सी जो होगा दैट विल बी y3। ठीक है ना, क्योंकि ये x है, ठीक है ना, ये कौन सा कोऑर्डिनेट इसका है, इस मास का कौन सा कोऑर्डिनेट? y कोऑर्डिनेट, ये कौन सा? x कोऑर्डिनेट। ठीक है ना, तो मैं ऐसे जाऊंगा इन ट्रायंगल ए सी ओ बाई पाइथागोरस थ्योरम पी जी टी हाइपोटेन्यूज स्क्वायर यानी ओ ए स्क्वायर, ओ ए स्क्वायर इज इक्वल टू ओ सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर। ओ ए जो है वो है 1, दिस इज 1 स्क्वायर इज इक्वल टू 1/2 स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर, और मैं ऐसे लिखूंगा ए सी स्क्वायर is equal to 1 square minus 1/2 square। ठीक है, तो AC square जो होगा वो होगा 1 minus 1/4, इसका मतलब है AC square जो होगा 4 ones are 4, that will be equal to 3/4, तो आपका AC जो होगा वो होगा root of 3/4, 4 जो है वो root से 2 की सूरत में बाहर आएगा, तो आपका AC निकला under root 3/2 meters। तो आपका ये जो एसी है ये निकला अंडर रूट 3/2 मीटर्स। तो इसका इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे आप? इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे आप 1/2 अंडर रूट 3/2। ठीक है ना, यानी वाई थ्री जो मेरा होगा वो किसके बराबर होगा बेटा आप? शाबाश, दिस विल बी इक्वल टू अंडर रूट 3/2 मीटर। ठीक है, ठीक है ना, अंडर रूट 2/3 मीटर। अब मुझे क्या निकालना है? मुझे निकालना है कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंट्रल मास। मैं लिखूंगा लेट xcm कमा ycm इज इक्वल टू कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास।
coordinates of center of mass. XCM, comma YCM is equal to coordinates of center of mass. XCM किसके बराबर है? M1 X1 plus M2 X2 plus M3 X3 divided by M1 plus M2 plus M3. लगाओ जी वैल्यू. XCM is equal to M1 किसके बराबर है? 3 into X1 है 0 plus M2 किसके बराबर है? 4 into X2 है 1 plus M3 किसके बराबर है? 5 into X2 है 1 by 2 divided by, यहां देखो M1 कितना है? 3, M2 कितना है? 4, M3 कितना है? 5. ये निकलेगा बच्चों XCM is equal to 0 plus 4 ones are 4 plus 5 divided by 2 whole divided by 5 plus 4 हो गया 9, है ना? 5 plus 4 9, 9 plus 3 हो गया 12. ये निकलेगा बच्चों आपका XCM. XCM होगा, यहां देखो this is 4 plus 2.5, क्योंकि 5 को डिवाइड करो 2 से, this is 2 2s are 4, यहां से 1 आया, यहां पॉइंट ले लो, 2 5s are 10. इसका मतलब है XCM जो आपका है वो निकला 6.5 divided by 12. 6.5 divided by 12, ठीक है ना? अब ये ऐसे है, 6.5 को 6.5 65 को 12 से पहले डिवाइड करो, 0.54 वो कितना आएगा? शाबाश, 0.5 ना, ऐसे करो ना, ऐसे करो, 65 को 120 से डिवाइड करो, ठीक है? तो आप ऐसे बनेगा ये 65 डिवाइडेड बाय 120, यहां पर पॉइंट ले लो और यहां पर जीरो लाओ, ठीक है ना? ये निकलेगा 5 0s are 0, 5 2s are 10, 5 1s are 5 हो गया 6, यहां से क्या आएगा 5, यहां से जीरो लाओ तो 0.54, ठीक है ना? तो आपका XCM जो आया वो आया 0.54 मीटर्स. XCM कितना आया? 0.54 मीटर्स. अब YCM जो है वो क्या है? शाबाश, M1 Y1, ठीक है, ठीक है, प्लस M2 Y2 प्लस M3 Y3 डिवाइडेड बाय M1 प्लस M2 प्लस M3. वैल्यू लगा भाई, ये हो गया YCM इज इक्वल टू M1 है 3, इसका Y1 है 0, प्लस M2 है 4, इसका Y2 है 0, प्लस M3 है 5 और इसका Y2 जो है वो है अंडर रूट 3 बाय 2 डिवाइडेड बाय जो है वो है 12, क्योंकि 5 प्लस 3 प्लस 4, 5 प्लस 4 9 प्लस 3 हो गया 12. ये भी 0, ये भी 0, है ना? ये बनेगा YCM इज इक्वल टू 5 रूट 3 बाय 2 होल डिवाइडेड बाय 12. ये देखो बच्चों, ये बनेगा YCM इज इक्वल टू 2 को 5 से डिवाइड करो, ये है 2.5 into 1.73, अंडर रूट 3 का वैल्यू कितना है? 1.73 डिवाइडेड बाय 12, इसका मल्टीप्लाई करो जल्दी जल्दी करो मोबाइल से, शाबाश. 2.5 into 1.73 डिवाइडेड बाय 12, 4.325, नहीं नहीं गलत, क्या क्या निकला? YCM क्या लिखा? 4.325 डिवाइडेड बाय 12 0.36. तो हम लगभग लगभग आएगा 0.34 मीटर्स. तो YCM कितना आया? 0.34 मीटर्स. तो आपको क्या कोऑर्डिनेट्स है फिर? XCM कामा YCM जो है इसके कोऑर्डिनेट्स जो है वो है 0.54 कामा 0.34, 0.54 मीटर कामा 0.34 मीटर. दिस कंप्लीट्स दिस ब्यूटीफुल क्वेश्चन. टू ब्लॉक्स ऑफ मास 5 केजी एंड 2 केजी. हमारे पास दो ब्लॉक्स हैं, एक का मास है 5 केजी, तो आप लिखेंगे M1 कितना है? 5 केजी. और दूसरा जो है दैट इज 2 केजी, ठीक है ना? आर प्लेस्ड ऑन अ फ्रिक्शनलेस सरफेस. इनको मैंने रखा है एक फ्रिक्शनलेस सरफेस पे एंड कनेक्टेड टू अ स्प्रिंग. इनको मैंने स्प्रिंग से कनेक्ट किया. एन एक्सटर्नल किक, एक को मैंने एक्सटर्नल किक दे दी. एन एक्सटर्नल किक गिव्स अ वेलोसिटी ऑफ 14 मीटर्स पर सेकंड टू अ हैवियर मास. व्हाट इज हैवियर मास? 5 केजी. मैंने एक्सटर्नल किक दे दी, उससे जो हैवियर मास है उसमें कितनी वेलोसिटी बनी? 14 मीटर्स पर सेकंड टू द हैवियर ब्लॉक इन द डायरेक्शन ऑफ लाइटर वन. और वो हैवियर ब्लॉक है उसने मूव करना शुरू किया. अब किस किस कहां पर? टुवर्ड्स टुवर्ड्स लाइटर वन. द वेलोसिटी गेन्ड बाय द सेंटर ऑफ मास विल बी, हमें निकालना है वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास. लेट अस डू इट. यहां पर हमारे पास एक मास है, ये कितनी केजी है? शाबाश, 5 केजी. 5 केजी है, yes, इसको रखूंगा मैं एम वन नाम. इसको मैंने कनेक्ट किया एक स्प्रिंग के साथ विद मास, कितनी है वो?
2 kg. उसके बाद मैंने इस M1 को किक किया, दिस इज किक्ड, एक्सटर्नल किक। एक्सटर्नल किक देने से इसकी वेलोसिटी जो है वो बन गई, उसको मैं नाम रख दूंगा V1, वो बन गई कितनी, 14 मीटर्स पर सेकंड। लेकिन जो दूसरी मास है ये रेस्ट में है, क्योंकि मैंने किक इसको मारा, ठीक है ना, तो V2 जो है वो है 0। हमें निकालना है वेलोसिटी ऑफ सेंट्रा मास, वेरी इजी, वेरी इजी। M1 किसके बराबर है बच्चों, शाबाश, 5 kg, ठीक है। V1 किसके बराबर है, 14 मीटर्स पर सेकंड, ठीक है। M2 कितना है, शाबाश, M2 जो है दैट इज 2 kg, तो V2 जो है दैट इज 0, बिकॉज दैट इज इनिशियली एट रेस्ट, दैट इज 0। अब आपको क्या निकालना है, VCM, व्हाट इज VCM, वेलोसिटी ऑफ सेंट्रल मास। उसके लिए फार्मूला बता मुझे, VCM होता बराबर M1 V1 प्लस M2 V2 डिवाइडेड बाय M1 प्लस M2। निकालो भाई, दिस इज VCM इज इक्वल टू 5 इनटू 14 प्लस 2 इनटू 0 डिवाइडेड बाय 5 प्लस 2। ये है VCM इज इक्वल टू 5 इनटू 14, 5 4s आर 20, 5 1s आर 5 प्लस 7, 5 14 इनटू 5 हो गया 70 डिवाइडेड बाय 7, दिस इज VCM इज इक्वल टू 10 मीटर्स पर सेकंड। तो वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास जो है वो निकली 10 सेंटीमीटर। क्या मैंने किया, इसको किक दे दी, इसने कितनी, इसकी कितनी वेलोसिटी बनी, 14 मीटर्स पर सेकंड। इसको V1 रखा, वो रेस्ट में ही है तो उसको 0 लिया। उसके बाद फार्मूला लगाया, VCM इज इक्वल टू M1 V1 प्लस M2 V2 डिवाइडेड बाय M1 प्लस M2 एंड आई गेट द आंसर, वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास इज 10 मीटर्स पर सेकंड। दिस वी हैव 3 आइडेंटिकल स्फीयर्स, हमारे पास 3 स्फीयर है, आइडेंटिकल है वो, P, Q एंड R। हर एक स्फीयर का जो मास है दैट इज 1 kg, हर एक स्फीयर का मास कितना है 1 kg, P का भी 1 kg, Q का भी 1 kg और R का भी 1 kg, as shown in figure, touching each other with their centers along a straight line। इनके जो centers है they are along a straight line, they are along x-axis, ठीक है। If their centers are marked as P, Q and R respectively, इसका जो center है that is marked as P, इसका जो center है that is marked as Q, इसका जो center है that is marked as R, ठीक है ना। इनके center जो है they are marked as P, Q and R, then the distance of center of mass of system from P is, देखो हमारे पास 3 sphere है, हर एक का mass है 1 kg, 1 kg, 1 kg, 1 kg. These spheres जो है, these are along a line, और इनके centers जो है, they are marked as P, Q and R. हमें देखना है distance of center of mass of system from P. क्योंकि मैंने इनको किस axis के लिए रखा था, along x axis, तो हर एक का जो y coordinate होगा, वो क्या होगा? 0. तो हमारा जो center of mass of system है, उसमें हमारा हमें खाली निकालना है xcm, क्योंकि y कोऑर्डिनेट हर का हर एक पार्टिकल हर एक स्फीयर का 0 है, तो ycm जो होगा वो होगा 0। तो लेट्स कैलकुलेट xcm, ओके लेट्स डू इट। पहले स्फीयर का मास उसको नाम रखेंगे m1, दैट इज 1 kg। अब पहला स्फीयर जो है वो ओरिजिन पर, xy प्लेन के किस पे है, ओरिजिन पे है, उसका x1 जो है दैट्स 0, उसका y1 जो है वो भी है 0, ठीक है। उसके बाद दूसरा स्फीयर जो है उसका मास है m2, वो भी है 1 kg। अब देखो उसका x2 जो है वो है PQ, x2 क्या है इसका, PQ, उसका y2 जो है that's again 0, है ना। अब तीसरा स्फीयर है m3, उसका मास है 1 kg, ठीक है ना, तो उसका का x कोऑर्डिनेट जो उसको बोलेंगे हम x3, तो वो x3 होगा PR, है ना, वो है PR। तो y3 जो होगा वो होगा अगेन 0, बिकॉज द स्फीयर्स आर अलॉन्ग व्हाट एक्सिस, अलॉन्ग x एक्सिस। देखो ये है PQ, यहां से PQ, ये है PR, ठीक है, ये है x2, ये है x3, ठीक है। अब हमने निकालना है कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर मास, हम लिखेंगे लेट xcm कमा ycm is equal to coordinates of center of mass,
तो भाई निकालो एक्सीएम, एक्सीएम होगा एम वन एक्स वन प्लस एम टू एक्स टू प्लस एम थ्री एक्स थ्री डिवाइडेड बाई कबर एम वन प्लस एम टू प्लस एम थ्री, एम वन प्लस एम टू प्लस एम थ्री, ठीक है ना। तो निकालो भाई, दिस इज एक्सीएम इज इक्वल टू एम वन जो है वो है वन, एक्स वन जो है वो है जीरो, जीरो है ना, प्लस एम टू जो है वो है वन, एक्स टू जो है वो है पी क्यू, प्लस एम थ्री जो है वो है वन, एक्स थ्री जो है वो है पी आर डिवाइडेड बाई एम वन भी वन है, एम टू भी वन है, एम थ्री भी वन है, ठीक है ना। तो एक्ससीएम जो होगा वो होगा पी क्यू प्लस पी आर डिवाइडेड बाई थ्री, ठीक है। तो YCM जो होगा वो होगा ऑटोमेटिकली जीरो, YCM इज इक्वल जीरो, क्योंकि हर एक का Y10, Y20, Y30, तो YCM क्या होगा जीरो सर, ठीक है ना। देयरफॉर द सेंटर ऑफ मास इज एट अ डिस्टेंस ऑफ PQ प्लस PR डिवाइडेड बाय 3 फ्रॉम P, ठीक है ना। दिस कंप्लीट्स दिस क्वेश्चन। इन HCl मॉलिक्यूल व्हाट डू मीन बाय HCl, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, द सेपरेशन बिटवीन द न्यूक्लियाई ऑफ टू एटम्स, one atom is hydrogen and another atom is chlorine. In two atoms ke darmiyan jo distance hai, that is 1.27 angstrom. The approximate location of center of mass of a molecule, assuming that chlorine atom to be 3.35.5 times massive as that of hydrogen. Is 35.5 times massive as that of hydrogen is. हमें center of mass निकालना है. See how we calculate this. बस दो molecules हैं. दो molecule. ये hydrogen है. This is H. ये इसका center है. और यहाँ पर मैंने रखा chlorine. ये chlorine है. ये chlorine. इन दो एटम्स के दरमियान जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, इन दो एटम्स के दरमियान जो हाइड्रोजन और क्लोरीन का न्यूक्लिया है, इनके दरमियान जो डिस्टेंस है दैट इज 1.27 एंगस्ट्रॉम। मास ऑफ हाइड्रोजन 1, एम वन जो होगा 1, और क्लोरीन का मास जो होगा दैट इज 35.5 टाइम्स दैट ऑफ हाइड्रोजन, दैट मींस दैट इज 35.5, ठीक है। मुझे निकालना है सेंटर ऑफ मास, सपोज दिस इज वाई एक्सिस एंड दिस इज एक्स एक्सिस। अब आपका हाइड्रोजन जो है ये ऑरिजिन पे है, इसका जो एक्स होगा कोऑर्डिनेट वो भी जीरो होगा, वाई कोऑर्डिनेट भी क्या होगा जीरो, ठीक है। अब जो एचसीएल है इसका एक्स कोऑर्डिनेट जो होगा वो होगा 1.27, ठीक है, एंगस्ट्रॉम, और y कोऑर्डिनेट जो होगा वो क्या होगा जीरो। मुझे निकालना है, क्या निकालना है, सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स। YCM तो जीरो होगा क्योंकि y कोऑर्डिनेट्स क्या है इसके दोनों के, तो y कोऑर्डिनेट्स क्या है इसका भी जीरो है और इसका भी y कोऑर्डिनेट जीरो है, तो YCM क्या होगा जीरो। मुझे XCM निकालना है, मैं ऐसे लिखूंगा m1 is equal to 1, ठीक है, x1 is equal to 0, y1 is equal to 0, m2 is equal to 35.5, तो x2 जो है वो है 1.27, y2 जो है वो है 0, ठीक है ना, ठीक है। लेट xcm कमा ycm बी द कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास, बी द कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास। देयरफॉर xcm जो होगा वो होगा m1 x1 प्लस m2 x2 डिवाइडेड बाय m1 प्लस m2। निकालो जी, xcm जो होगा वो होगा 1 इंटू 0 प्लस 35.5 इंटू 1.27 डिवाइडेड बाय 1 प्लस 35.5। शाबाश, कैलकुलेट करते रखना। दिस इज xcm इज इक्वल टू 0 प्लस 35.5 को मल्टीप्लाई करो 1.27 से, 45.08 डिवाइडेड बाय 36.5, तो आपका XCM जो है वो है निकलेगा 45.08 डिवाइडेड बाय 36.5, 1.24,
एक्सियम जो आपका है वो निकला 1.24 एंगस्ट्रॉम। एक्सियम आपका जो है वो कितना निकला शाबाश, 1.24 एंगस्ट्रॉम। YCM जो होगा, YCM जो होगा वो होगा जीरो। क्यों होगा जीरो? क्योंकि हर एक कार्डिनेट जो Y का है दैट इज जीरो। तो आपका जो सेंटर ऑफ मास होगा XCM कमा YCM दैट विल बी इक्वल टू 1.24 एंगस्ट्रॉम कमा जीरो। दिस कंप्लीट्स दिस ब्यूटीफुल क्वेश्चन। ये क्या कहता है? A 2 kg body and 3 kg body are moving along x-axis. एक बॉडी का मास 2 kg है, M1, M2 है 3 kgs, वो चलते हैं along x-axis. At particular instant, 2 kg body has velocity of 3 meters per second. देखो, M1 है 2 kg, V1 है 3 meters per second. M2 है 3 kg, और उसकी जो velocity है वो है 2 meters per second. आपको क्या निकालना है? Velocity of center of mass. कैसे निकालेंगे? VCM is equal to M1 V1 plus M2 V2 divided by M1 plus M2. So you do yourself. Homework.